दोस्तों आज हम बात करेंगे Hyundai ग्रैंड i10 की कीमत के बारे में। आपको बता दें कि जो पुराने वाले ग्रैंड i10 थी वो तो मार्केट में रह गई है, लेकिन उसके साथ Hyundai की ग्रैंड i10 नियोस मार्केट में आ गई है। लुक काफ़ी शानदार लग रही है। इस गाड़ी की आपको एक्सपेक्टेड कीमत क्या पड़ेगी, कैश पे और लोन पे, आइए आपको बता दें। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। हेलो दोस्तों, अगर आप कार और बाइक के बारे में सही न्यूज़ जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करते हुए आगे बढ़िए। ये है दोस्तों Hyundai की ग्रैंड i10 नियोस स्पोर्ट 1.2 कप्पा वाली वेरिएंट। इसकी आपको पड़ेगी एक्सपेक्टेड कीमत डेली के एरिया में शोरूम प्राइस 5,75,000 रुपये। ऑन रोड कीमत आपको पड़ जाएगी 7,70,000 रुपये। ऑन रोड कीमत में हम जोड़ते हैं एक शोरूम प्राइस के साथ RTO अमाउंट, रोड टैक्स और प्रोसेसिंग फ़ी। अगर आप लेते हैं ग्रैंड i10 नियोस को लोन पे, अगर आप करते हैं 2,70,000 रुपये की डाउन पेमेंट, तो आपको लोन अमाउंट करवाना पड़ेगा 5 लाख रुपए का। अगर फाइनेंस कंपनी की रेट ऑफ इंटरेस्ट रही 12.5%, तो आपके हर महीने की इंस्टॉलमेंट निकल कर आएगी 11,249 रुपये 5 साल के लिए। जब इस गाड़ी की एग्जैक्ट प्राइस सारे शहर के लिए अवेलेबल हो जाएगी, मैं आपको दोस्तों जरूर रिप्लाई करूंगा आपके शहर के में इसकी कीमत क्या पड़ रही है, कैश पे और लोन पे। अगर हम बात करेंगे ग्रैंड i10 नियोस के छोटी सी स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसमें आपको मिलेगा 1197 सीसी के इंजन। अगर हम माइलेज की बात करें तो आपको बता दें कंपनी ऐसा कह रही है ग्रैंड i10 नियोस में आपको मिलेगी 17 से लेकर 24 kmpl की माइलेज। ये दोस्तों कार रहेगी 5 सीटर की हैचबैक। ये थी दोस्तों ग्रैंड i10 नियोस को लेकर छोटी सी अपडेट। वीडियो पसंद आएगी लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा इससे जुड़ी और भी बातें जानने के लिए और गाड़ी की कीमत और उसकी स्पेसिफिकेशन जानने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून विद अस।